نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وصدق الله العلي العظيم ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں سیدنا مولانا احمد وعلى آله سیدنا مولانا محمد وعلى آله وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلاة و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اور ساتھ میں تکبیر بھی آپ پڑھ لیں اللہ آج کا جو دن ہے یہ انعام لینے کا دن ہے ایدی لینے کا دن ہے کس سے رب تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ سے مومنوں کے لیے آج کے دن ایدی بڑھتی ہے وہ ایدی کس قسم کی ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو حدیث پاک کی روشنی میں یہ کہ اللہ رب قدیر کی طرف سے فرشتوں کو زمین پہ اتار دیا جاتا ہے اور انہیں ہر محلے کے ہر گلیوں کے چوراہے پر جہاں جہاں گلیوں کا راستہ ہوتا ہے ہر گلیوں کے راستے پر فرشتوں کو کھڑا کر دیا جاتا ہے کھڑے ہو کر اور پھر وہ وہاں کھڑے ہو کر وہ اعلان کرتے ہیں کہ آؤ انعام لینے کے لیے آؤ عیدی لینے کے لیے آؤ لوگ آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں رب تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے فرشتوں سے اے فرشتوں یہ بتاؤ کہ اس شخص کی کیا مزدوری ہے کہ جس نے کام کیا جس نے مزدوری کی اس کی مزدوری فوراً دے دینی چاہیے تو فرشتوں کا رب کا مشورہ فرشتوں سے یہ صرف تاکیدن ہے کہ یہ آدمی سمجھ سکے ورنہ رب تو قادر مطلق لیکن یہ بتانے کے لیے کہ لوگوں کی اہمیت لوگوں کے عمل کا انعام وہ دیا جائے اس میں فرشتے بھی بڑے خوش ہیں تو فرشتے کہتے ہیں کہ یا رب العالمین ان کو انعام دینا چاہیے ان کو مزدوری مل جانی چاہیے تو رب تبارک و تعالیٰ کا پھر ارشاد ہوتا ہے کہ تم گواہ ہو جاؤ گواہ کن کو بنایا جا رہا ہے فرشتوں کو جو نوری ہیں آپ بتائیں یہ کس کے لیے اہتمام ہو رہا ہے یہ ان لوگوں کے لیے اہتمام ہو رہا ہے جنہوں نے رب کو راضی کیا ہے اور رب کا یہ ارشاد ہوتا ہے کہ اے فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ کہ میں ان سب سے راضی ہو گیا انسان کی پوری زندگی اور انسان کے جتنے بھی عملیات ہیں وہ سب کے سب وہ رب کے رضا کے لیے ہیں انسان چاہتا ہے بندہ چاہتا ہے کہ رب راضی ہو جائے رب کی رضا چاہتا ہے اب یہ کون کن لوگوں کو یہ انعام ملتا ہے کہ جن لوگوں نے رمضان المبارک کا اہتمام کیا احترام کیا اس کے جو احکامات ہیں اس پر عمل کیا قرآن کریم کی تلاوت کی روزہ رکھا اور کسی طرح جتنے بھی نیک عملیات ہیں وہ سب اس نے کیے تو آج اس کا انعام ملے گا عیدی ملے گی وہ عیدی رب کی رضا اور رب جس سے راضی ہو جائے تو بس اس کی مغفرت ہے اس کی مغفرت ہے لیکن یاد رکھیں وعدہ تمام لوگوں نے کیا رب کی بارگاہ میں تمام لوگوں نے رب کی بارگاہ میں وعدہ کیا ہے اور وعدہ نیک عمل کرنے کا رب کی عبادت کرنے جو وعدہ کیا اس سے عمل کرنا پڑے گا کھرا اترنا پڑے گا ورنہ
वो सजा का भी मुस्तहिक हो सकता है। हज़रत अल्लामा रूमी अलैह रहमा अपनी किताब में एक वाक़िया नकल फरमाते हैं। वो कहते हैं कि एक शख्स था जो बहुत नेक अमल करता था। वो आबादी से निकल के जंगल में चला गया और वहाँ जाकर उसने रब की इबादत उसी के जिक्र में अपने आप को मसरूफ़ कर दिया। और यही नहीं, उसका दिल यहाँ तक पहुँचा कि अब मुझे कोई भी चीज़ खाना नहीं है वो जो पके हुए हो, अब सिर्फ मैं अपनी ज़िंदगी को दरख्तों के फलों से ही रखूँगा। तो वो करते रहे। फिर उसके बाद फिर एक वादा किया है, ऐ बारी इलाह तेरी बारगाह में मैं ये वादा करता हूँ कि अब मैं कोई भी फल दरख्त से तोड़ के नहीं खाऊंगा, जो खुद ब खुद गिरेगा मैं सिर्फ उसी को खाऊंगा, उसके अलावा अपने हाथ से तोड़ के कभी नहीं खाऊंगा। जब तोड़ के उसे खाने की मैं कोशिश करूंगा, इसका मतलब ये है कि मुझे खाने की ख्वाहिश है, मैं खाने की तरफ जा रहा हूँ, मैं खाने के इंतज़ाम में लगा हूँ, मैं अब ऐसा नहीं करूँगा। जितनी देर में मैं तोड़ूंगा वो वक्त मेरा ज़ाया जाएगा। अरे बारे यहाँ मैं तेरी इबादत करना चाहता हूँ और दुनिया के ख्याल से अलग हट कर सिर्फ तेरा ही जिक्र करना चाहता हूँ और जो फल गिरेगा सिर्फ उसी को उठा के मैं इस्तेमाल करूँगा। तीन दिन गुजर गए। एक बार ऐसा हुआ, जब 3 दिन गुजर गए तो कोई फल नहीं गिरा। भूख तो लगेगी, इंसान है। एक दिन गुजर गया, कोई फल नहीं गिरा। दूसरे दिन गुजर गए, फिर कोई फल नहीं गिरा। तीसरा दिन गुजर गए, तब भी कोई फल नहीं गिरा। तो बहुत कमज़ोर हो गए और कहा कि अब मैं क्या करूँ। एक तो रब से मैंने वादा किया है कि बगैर गिरे हुए फल मैं तोड़ूंगा नहीं, तो गिरा ही हुआ मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। ये 3 दिन का अरसा हो गया है, इसमें भी कोई रब के मसले आ जाए, लेकिन कहा कि मैं तोड़ के खाऊंगा नहीं। लेकिन वो गुजर रहे थे, इत्तेफाक की बात ये है कि बिल्कुल पके हुए अमरूद लगे थे, एक अमरूद के दरख्त में पके हुए। तो दिल तो उस तरफ मायल किया, अमरूद जब पक जाता है तो उसकी खुशबू भी दूर तक जाती है। अब खुशबू नाक तक आए और फिर उसके बाद पेट में भूख हो और इतनी भूख हो कि वो कमज़ोर नहीं हो चुका है, तो अब उसका ज़हन बार बार अमरूद की तरफ, बार बार अमरूद की तरफ। कहा कि बस देखता रहूँ, हो सकता है गिर जाए। एक हवा का झोंका आया तो कहा कि बस काम हो गया, भूख थी ना तो कहा कि काम हो गया। लेकिन झोंका आया ज़रूर, अमरूद नहीं टपका। तो कहा कि तो और अजीब सी बात हो। फिर वो देखते रहे, फिर एक झोंका आया लेकिन अमरूद नहीं गिरा। जब नहीं गिरा तो इनसे रहा न गया। अब बार बार देख रहे थे, तबीयत उस तरफ मायल हो गई और आगे बढ़े। एक अमरूद तोड़ लिया, एक अमरूद तोड़ा और तोड़ने के बाद उसे खा लिया। खाने के बाद फिर बहुत शर्मिंदा हुआ कि मैंने रब से वादा किया था कभी तोड़ के नहीं खाऊंगा, लेकिन मैं तोड़ के खा लिया। ये तो उन्होंने कर लिया जो वादा खिलाफी थी, इसका कोई हुक्म नहीं था, लेकिन उन्होंने अपने आप पर ये मुसल्लत किया था और ये वादा खिलाफी उन्होंने कर ली। इलाके में पहले के लोग इस तरह थे कि कुछ लोग जो चोरी डकैती करते थे वो पहाड़ों में या किसी जंगल में जाके छुपा करते थे। इत्तेफाक की बात ये कि कहीं भी चोरी हुई और कुछ लोग आके उसी जंगल में छुप गए और वहाँ का हाकिम, उसने वहाँ की पुलिस को लगा लिया और वो लोग गए जंगल में, उन चोरों को तो गिरफ्तार किया लेकिन इनको भी गिरफ्तार कर लिया, इन्हें भी गिरफ्तार किया, तो ये भी गिरफ्तार होकर चले गए। और उसके बाद में अदालत में उनको पेश किया गया, मुकदमा हुआ, अदालत में पेश किया गया। तो चोरी साबित होने की बुनियाद पर जितने लोग थे जो चोरी हुई थी वो लोग चोर थे, सबके साथ ये हुआ कि यानी एक पैर और एक हाथ इन लोगों के काट दिए गए। तो जाहिर सी बात है सबके कटते भी चले जाते, लेकिन किसी ने बता दिया कि अरे ये तो बड़े बुजुर्ग आदमी हैं जो बिल्कुल दुनिया से अलग थलग होकर रब की इबादत करते ही जंगल में रहते थे, धोखे में इनको ही पकड़ के ले आया गया है। एक शख्स जो बासर था उसको खबर दी गई कि आप आएँ और इनके ताल्लुक से आप सिफारिश फरमाएँ वरना इनके भी हाथ पैर काट दिए जाएंगे।
एक शख्स गया उस बासर शख्स को खबर किया, वो वहां से तेरी से फोड़े में बैठकर यहां तक आए जब तक के उनका एक हाथ काटा जा चुका था, पैर बाकी था, लेकिन वो आए आने के बाद तो जल्लाद से कहा तुमको मालूम है कि कौन है? कहा कि नहीं। तो कहा कि ये यहाँ के दरवेश बहुत बड़े वली अल्लाह वाले हैं, ये कहाँ चोरी कर सकते, ये धोखे में आ गए होंगे, ये जंगल में रह रहे हैं और वहाँ पे चोर वहाँ पर अपना अड्डा बनाए होंगे, तो उन्हीं के धोखे में ये भी आ गए। तो वो बहुत शर्मिंदा हुआ जल्लाद, उठा और हाकिम के पास गया, उसने बताया कि ऐसी ऐसी बात है शहर के फलां शख्स ने ये बात कही है। कहा कि अगर उन्होंने कही है बिल्कुल सही बात कही है। तो बताया ये जिस वक्त उसका हाथ कट चुका था तो उन्होंने कहा कि हाँ अच्छा, कुछ लोग अवामी सतह पर जो लोगों ने देखा ये देखा कि ये तो बड़े नेक आदमी है, ये चोरी किसी ने, हर किस्म के लोग होते हैं ना, किसी ने कहा नहीं बहुत नेक है, किसी ने कहा नहीं ये बहुत बने हुए हैं, ये बहुत बने हुए हैं, आज पता चला ये इबादत के नाम पर रात में चोरी करते हैं, ये हर किस्म के लोग होते हैं। तो उन्होंने उन पर इल्ज़ाम आए किए, जब तक के वहाँ बाहर काफ़ी तादाद में लोग आ चुके थे और आने के बाद वो हंगामा कर रहे थे हमारे हजरत को छोड़ा जाए। हजरत जब बाहर निकले कहा कि परेशान मत हो, ये मुझे जो सज़ा मिली है ये मेरी गलती की सज़ा है, मैंने गलती की, मैंने गलती की है। तो लोग सोचने लगे कि हो सकता है कि हजरत ये कहने वाले हैं कि मैंने चोरी किया है, लेकिन हजरत ने अपनी गलती को तस्लीम करते हुए लोगों के सामने ये इकरार किया मैंने रब की बारगाह में जो पक्का वादा किया था उसकी खिलाफवर्जी की है। इसी वजह से जिस हाथ से मैंने अमरूद तोड़ा था वो हाथ कट गया। हजरत रब तबारक व तआला अहकमुल हाकिमीन है, वो इनाम देता है और सजा भी देता है, वो रहमान है वो कहार भी है, वो लोगों पर रहम फरमाता है लेकिन गुनाह करने पर कहर भी नाज़िल फरमाता है, नफरमानी करने पर उसकी पकड़ भी होती है। इसलिए हज़रत ग्रामी जो आज का दिन है ये इनाम लेने का दिन है, जो हमने मेहनत की है, जो आपने मेहनत की है, जितने भी लोगों ने मेहनत की है, बच्चे औरतें बूढ़े जवान सब रब की बारगाह में मेहनत की है, उजरत लेने का दिन है, उजरत लेने का दिन है, बख्शिश पाने का दिन है। रमजानुल मुबारक में रोज़ाना जितनी बख्शिशें होती हैं वो तमाम के बराबर ईद के रोज़ लोगों की बख्शिश हो जाती है। हज़रात इब्राहिम ये बख्शिश इनाम, लेकिन होता क्या है, होता क्या है, हमने इसको कैसे बना रखा है? रब तबारक व तआला की तौफीक से, ये उसी की तौफीक, उसकी तौफीक होगी तो हम नमाजी बनेंगे, उसकी तौफीक होगी तो हम रोज़ा रख लेंगे, उसकी तौफीक होगी हम नेक काम करेंगे, लेकिन तौफीक के साथ हमारा लगाव भी ज़रूरी है, उस तरफ हमारा रुझान भी ज़रूरी है। इंसान जब सोचता है कि मुझे ये काम करना है, रब तबारक व तआला उसके काम करने के लिए बड़ी आसानियाँ फरमा देता है, बड़ी आसानी फरमा देता है। तो इसलिए इंसान नेक अमल करने की कोशिश करे फिर रब तबारक व तआला उसके उस नियत को मुकम्मल फरमा देता है। तो ईद के रोज़ अब हमने या हमारे नौजवानों ने किस तरह सोच रखा है, रमज़ान में इबादत की, ईद की खुशी ईद दुगाना अदा किया और फिर उसकी खुशी के बाद में हमारे बहुत सारे नौजवान पार्कों में नज़र आते हैं, बहुत सारी ख़वातीन वो पार्कों में नज़र आती हैं। वो तो शैतान जो बंद था वो तो छूटता है, तो इस ज़िम्मे में वो बात तुम्हें बताई कि शैतान तो रमज़ान में बंद हो जाता है, तो मस्जिदों के बाहर चप्पल कैसे चोरी होती है, ये चप्पल चोरी करने का जहन कौन दे देता है? किसी की चप्पल अगर किसी कोई धोखे से पहन लिया, दूसरा अच्छी चप्पल पर निगाह रखता है, कहा कि मेरी चप्पल गई है अच्छी चप्पल ले जाऊँगा, ये माहौल बन चुका है। कोई एक साहब कह रहे थे कि हमारा एक दोस्त है वो ज़िंदगी में कभी चप्पल खरीदता ही नहीं, वो किसी दरगाह में चला जाता है वहाँ जाइए चप्पल ले लेता है, किसी मस्जिद में चला जाता है वहाँ चप्पल ले आता है, जो उसे पसंद आए वो लेके चल जाता है, खरीदता ही नहीं। बताइए ऐसे भी लोग, ऐसे भी अपराध हैं कि वो ऐसा जुर्म करते हैं, लेकिन रमज़ान में भी करते हैं,
वो रमज़ान में भी करते हैं, वो ईद का इंतज़ाम कर लेते हैं कहीं किसी दरगाह या किसी मस्जिद के बाहर। लेकिन याद रखें, शैतान तो बंद है, ये शैतानी हरकत कैसे हो रही है? शैतान तो जकड़ा हुआ है, ये हरकत कैसे हो रही है? आपने इससे पहले जुमा को आपने समाप्त किया था रमज़ान के, उसमें मैंने एक बात बताई थी, किताब से पढ़ के आप तक पहुँचाने की कोशिश की थी। शैतान तो बंद हो जाता है, लेकिन जो हमारा नफ्स है, नफ्स वो जो सोचता वो हमसे करवा लेता है। वो ये दो चीज़ें हजरत रूमी अले रहमा, आपके बारे में किसी ने सवाल किया था तो आपने बताया था कि दोनों में बड़ा कौन है, नफ्स बड़ा कि शैतान? तो आपने इशारा किया था नफ्स बड़ा है, शैतान से बड़ा नफ्स है। शैतान वसवसे डालता है, लेकिन शैतान एक वक्त आता बंद भी हो जाता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि शैतान कभी कभी इंसान से दूर भी हो जाता है, लेकिन नफ्स हमेशा इसी जिस्म के अंदर रहता है, जिस्म के अंदर रहता है, वो कभी दूर नहीं होता। तो जाहिर सी बात है कि वही इन हरकत और इन कामों की तरफ इंसान को आमादा कर देता है। लेकिन ये चीज़ें नफ्स से हम कब निजात हासिल कर सकते हैं? वो ये रब की पनाह, उसकी तौफीक, हम उसी की तौफीक, हम उसी की बारगाह में इल्तिजा बिगड़ाते रहें, इल्तिजा करते रहें, दुआ करते रहते हैं, करते रहें, इंशाल्लाह रब का करम होगा, उसकी रहमत का नज़ूल होगा, और उसके करम और रहमत के साए में हम ज़िंदगी गुजारेंगे इंशाल्लाह। ना शैतान ना नफ्स, अगर किसी शख्स ने ऐसा कर लिया तो वही रब की बारगाह में मकबूल बारगाह हो जाता है। रब को जो राज़ी कर लेता है तो वही सब कुछ पा लेता है। हमारा असल मकसद अभी हजरत ने भी फरमाया, और हम भी सब समझते हैं, आप भी समझते हैं कि हमें कैसे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, अपने आप को और मोहताज। और आज के हालात तो बड़े और नाजुक हो गए हैं, बहुत नाजुक हो गए हैं, नाजुक हुए ही हैं इसीलिए, क्योंकि ये नाजुक हालात जो हुए हैं वो इसीलिए अब भी सुधरे। अगर अब भी ना सुधरे, अब भी ना सुधरे, फिर कब सुधरेंगे? जब के हालात की शिकार हो जाएंगे। ये हम और आप पर ही मुनासिब है, लिहाजा हमें ये चाहिए कि अपनी ज़िंदगी को इस्लामी तरीके से गुजारने की कोशिश करें।